because you can really earn in lakhs even when you are just 12 पास। को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पता होना चाहिए कि क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्योंकि ये 3 चीज़ें कंपलसरी है जो होना चाहिए। गोइंग फॉर द इंटरव्यू इवन इफ़ दे आर नॉट 18 जस्ट फॉर गेटिंग द एक्सपीरियंस। फ्लुएंसी बहुत इंपॉर्टेंट है और BMI like your height, weight and that criteria. For females it is 155 centimeters and for males it is 170 centimeters. आपको ग्राउंड स्टाफ के लिए जाना है तो फिर आपको विजन के बारे में कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Rishika and I am back with another video today. I hope all of you are keeping well. Please don't forget to subscribe to my channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है, and please press the bell icon so that you don't miss any of my videos. I have posted 2 videos अभी recently and I want to know that just in case you have any suggestions or any queries you want to know कि अभी आप सबसे पहले क्या देखना चाहते हैं मेरे वीडियो में। सबसे पहले आप का अगर कोई डाउट है तो मैं उसी पे कोई वीडियो बनाऊंगी। सो प्लीज़ डू कमेंट इन द कमेंट सेक्शन। सो इन टुडेज़ वीडियो आई वांट टू डिस्कस समथिंग रियली वेरी इंपॉर्टेंट। बट सबसे पहले जैसे कि आपने थंबनेल पे देखा, वीडियो का नाम जो है कि अर्न इन लैक्स राइट आफ्टर 12, तो इस चीज़ से आप ये कंफ्यूज मत हो जाओ कि पता नहीं कोई फ्रॉड तो नहीं है या कुछ भी ऐसा बिकॉज यू कैन रियली अर्न इन लैक्स इवन व्हेन यू आर जस्ट 12 पास। सो दैट इज़ ओनली इन एविएशन। येस देर आर सेवरल अदर फील्ड्स बट उसमें आपको अपस्किलिंग की ज़रूरत पड़ती है। यू नीड टू हैव सम अदर सर्टिफिकेशन और सम अदर कोर्स नीड टू बी देयर दैट यू हैव टू परस्यू। बट इन एविएशन आप स्पेशली फॉर कैबिन अटेंडेंट आपको सिर्फ 12th के बाद में काफ़ी अच्छे पे स्केल पे आपको जॉब मिल सकती है। सिर्फ ज़रूरत इतनी है कि आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पता होना चाहिए कि क्या क्या रिक्वायरमेंट है आपको वो जॉब में एंटर करने के लिए। मैं इस टॉपिक पे ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ बहुत पहले, तो अभी भी मेरे पास में कई सारे लोगों के डाउट्स आते हैं। लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम क्या क्या इसके लिए हमको प्रिपरेशन की ज़रूरत है या व्हाट इज़ द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर एविएशन। सो बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कुछ आपको इसके लिए जानने की ज़रूरत नहीं है। सो आई जस्ट क्विकली सम इट अप। मैं आपको सारी चीज़ें इसी वीडियो में एक ही बार में बहुत शॉर्ट से शॉर्ट टाइम में आपको बता देती हूँ। सो सबसे पहले यू नीड एन इंडियन नेशनल पासपोर्ट, पैन कार्ड एंड आधार कार्ड। ये आपके डॉक्यूमेंट्स में आ जाता है। ये 3 चीज़ें आपको कंपलसरी है। सो व्हेन एवर यू आर रेडी विद दीज 3 डॉक्यूमेंट्स यू कैन गो फॉर द इंटरव्यू। जस्ट इन केस यू डोंट हैव दीज डॉक्यूमेंट्स, स्पेशली द पासपोर्ट, अगर आपने पासपोर्ट के लिए अप्लाई भी किया हुआ है तो भी आप जा सकते हो इंटरव्यू में। बिकॉज देर आर कैंडिडेट्स हु हैव गॉन फॉर द इंटरव्यू देन दे आस्क्ड मी दैट वी वर आस्क्ड फॉर द पासपोर्ट बट वी हैव ऑलरेडी अप्लाइड फॉर इट। आई वाज लाइक ओके यू कैन स्टिल गो फॉर द इंटरव्यू because you don't have to carry the passport along with you while interview. You just need to have it when you are joining with the airline. तो आप interview तो तब तक दे सकते हो if you have applied for it, और अगर आपने अप्लाई किया हुआ है तो definitely you will get your passport within a month or so. तो you don't need to worry about it. It's just that आप अप्लाई करके रखिए पासपोर्ट के लिए। और अगर आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड इज़ वेरी बेसिक, सबके पास में होता है। पैन कार्ड अगर आपका बना हुआ नहीं है तो प्लीज़ गेट इट डन, क्योंकि ये 3 चीज़ें कंपलसरी है जो होना चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दिस यू नीड टू बी 12th पास एंड 18 ईयर्स इज़ द मिनिमम एज। 12th पास में काफ़ी सारी एयरलाइंस में देर आस्क फॉर मिनिमम 60% इन योर 12th। तो जैसे कि विस्तारा है या कोई इंटरनेशनल एयरलाइंस भी हैं, तो इंटरनेशनल एयरलाइंस में कुछ हैं ऐसी जहाँ पर आपको ग्रेजुएशन भी बोला जाता है। बट फॉर नाउ आई विल ओनली टॉक अबाउट इंडियन एयरलाइंस बिकॉज इंटरनेशनल एयरलाइंस के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी सो दैट कोई कन्फ्यूजन ना हो आप लोगों को। और उसके अलावा जहाँ मैंने एज की बात की है तो देयर हैव बीन एक्सपीरियंसेस विद द कैंडिडेट्स जब वो गए इंटरव्यू के लिए, बट सिर्फ 1 महीने के डिफरेंस से, इफ़
they are not 18, मतलब 18 मतलब उनका next month भी उनका birthday है and they are going to be 18, still the airlines people don't consider it even if you get selected. So you have to again go through with the interview process, the whole interview process, and only then you can just proceed with the joining or whatever. So they are very very particular and very precise about their standards and about the eligibility criterias. तो अगर आपको लगता है कि आप उसमें फिट नहीं हैं तो आप ना जाएं, क्योंकि कहीं कहीं किसी एयरलाइन में जहाँ पर जैसे बहुत ज़्यादा क्राउड है, बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, तो वो आपको हो सकता है कि फ़र्स्ट राउंड भी ना लेने दें. सबसे पहले वो चेक करेंगे आपकी एज क्या है. अगर आप 1 महीना भी कम है या 2 दिन भी कम है तो भी वो आपको वहाँ से वापस भेज देंगे. बट I have seen candidates going for the interview even if they are not 18, just for getting the experience of how the interviews are conducted and how they have to perform in it and how they should prepare for the interview. So that is okay, but then don't have the hope of getting selected first of all. Secondly, अगर आप सेलेक्ट हो भी जाते हैं तो आपको आगे प्रोसीड नहीं करेंगे वो, चाहे 2 से 3 दिन का भी डिफरेंस हो, भले ही कुछ भी हो. तीसरा ये कि हो सकता है कि आपको इंटरव्यू देने ही ना मिले. सो इफ़ यू आर गोइंग फॉर द एक्सपीरियंस, जस्ट फॉर द सेक ऑफ एक्सपीरियंस, फिर भी मतलब यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड कि हो सकता है कि हमें इंटरव्यू देने ना मिले. सो this is about your age, qualification and the documents. Apart from this, आपको बहुत इम्पॉर्टेंट है आपका इंग्लिश एंड हिंदी कम्युनिकेशन फ्लुएंसी बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप किस तरीके से बात कर रहे हैं. और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इंडियन एयरलाइंस में काम कर रहे हैं तो हिंदी भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है. ऑल्दो कॉर्पोरेट सेक्टर्स में इंग्लिश हमारी फर्स्ट लैंग्वेज होती है, बट बिकॉज वी आर फ्लाइंग इन इंडियन एयरलाइंस तो हमारी फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी है. हम कोई भी पैसेंजर से अगर हमें कम्युनिकेट करना है, इफ़ द पैसेंजर इज़ नॉट कम्युनिकेटिंग इन इंग्लिश देन वी हैव टू कम्युनिकेट इन हिंदी ओनली. एंड जस्ट इन केस उनकी कोई रीजनल लैंग्वेज है एंड वी डोंट नो द रीजनल लैंग्वेज, वी हैव टू जस्ट फाइंड समवन हु नोज दैट पर्टिकुलर लैंग्वेज. एंड येस, इफ़ you have if you know any other regional languages then it is a plus point for you. So yes, that is important. तो अगर आपके पास में कोई additional language भी है तो you can mention it in your CV and you can tell that in your introduction as well when you are going for the interview, so that it becomes a plus point for you. So yes, this is about your communication skills. Then your BMI, like your height, weight and that criteria. So the proportion for your height and weight is also mentioned by the airlines, and that is different for males and females. So for female it is 18 to 22 and for males it is 18 to 25. एंड अबाउट द एज, मतलब आपको BMI जैसे आप समझ लीजिए उसमें आपका मिनिमम हाइट जो है वो फॉर फीमेल्स इट इज़ 155 सेंटीमीटर्स एंड फॉर मेल्स इट इज़ 170 सेंटीमीटर्स. दैट डिफर्स एयरलाइन टू एयरलाइन. किसी किसी एयरलाइन में फॉर मेल्स इट इज़ 172 सेंटीमीटर्स ऑल्सो. सो काइंडली चेक बिफोर यू गो फॉर द इंटरव्यू कि आप कौन सी एयरलाइन में जा रहे हैं इंटरव्यू देने के लिए. नाउ अबाउट द एज. 18 years is the minimum age. Maximum age is 27 years. So ground staff और cabin crew के eligibility criteria में बहुत ज़्यादा difference नहीं है. सिर्फ 2-3 चीज़ें अलग हैं. पहला कि इसमें BMI नहीं देखा जाता है. So irrespective of your height and weight, आप ग्राउंड स्टाफ के लिए अप्लाई कर सकते हैं. सो जस्ट इन केस यू डोंट मीट द BMI रिक्वायरमेंट्स और हाइट रिक्वायरमेंट्स फॉर cabin attendant of any airline, then you can definitely apply for ground staff, and you have several options after that too. So you don't need to feel that ग्राउंड स्टाफ में हम नहीं ज्वाइन करेंगे. उसके बाद में भी आपके पास में काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं. सो यू कैन गो फॉर दैट. उसके अलावा एक जो डिफरेंस है वो है कि आपको ग्रेजुएशन चाहिए अगर आपको ग्राउंड स्टाफ के लिए अप्लाई करना है. तो ग्रेजुएशन इन एनी स्ट्रीम इज़ ओके, इन एनी सब्जेक्ट इज़ ओके. एंड अपार्ट फ्रॉम ऑल ऑफ दिस, eyesight or your vision is very important. That plays a vital role. So if you have 6x6 vision, it is okay. It is all good with
कैबिन अटेंडेंट, बट अगर आपको ग्राउंड स्टाफ के लिए जाना है तो फिर आपको विजन के बारे में कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज यू कैन वेयर स्पेक्टेकल्स व्हेन यू आर वर्किंग एज अ ग्राउंड स्टाफ, बट cabin crew के लिए it is not allowed. So I believe I have covered all the points for the eligibility criteria of ground staff and cabin crew, and I hope that I have made my point clear that you can earn in lakhs right after 12th. So let's get started with this and let's prepare yourself. And just in case you need any help, you can anytime DM me on my Instagram handle and I'll be there to help you out. So please like my video and please share it with your friends and relatives if you like it. Don't forget to subscribe if not done yet, and please press the bell icon so that you don't miss any of my videos. Thank you so much for all your support and love. See you in my next video. Thank you. Bye bye.